ठीक है गाइस, मेरा भाई नवीन आप देख रहे हैं नपिन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे OnePlus 11 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड इशू आ रहा है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड प्राप्त नहीं हो रहा है, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आपको सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स में जाना है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को ऑन कर देना है। तो गाइस इससे क्या होगा कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। जैसे आप यह ऑप्शन को ऑन करेंगे, साउंड मोड की बात करेगा इस, तो यहाँ पे आप परमानेंटली हमेशा के लिए रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करके रखिएगा। इससे क्या होगा कि आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह प्राप्त होगा तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड भी शो करेगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वालूम, रिंगटोन्स वालूम, नोटिफिकेशन वालूम एंड अलार्म वालूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप गाइस चेक कर दीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट नहीं होगी तो यहाँ से आप सेट कर दीजिएगा। तो स्टेप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में देखिए साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।